आखिर ये कोल्ड ड्रिंक का केन पंखे की तरह क्यों नाच रहा है? क्या है इसके पीछे का विज्ञान? कुछ बेहतरीन सा बताएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। एक केन में नीडल की मदद से कुछ इस प्रकार से होल कर देंगे। फिर इसे एक ग्लास में पूरा कोल्ड ड्रिंक कुछ इस प्रकार से निकाल लेंगे। फिर इस केन के अंदर हम नॉर्मल पानी डाल देंगे। एक पतला सा रस्सी के सहारे केन को कुछ इस प्रकार से गैस के ऊपर बांध देंगे और जैसे जैसे स्टीम बनेगा और यह स्टीम इस केन में बने होल से निकलेगा, उतना ही तेज पंखे के जैसे यह हवा में नाचेगा।